लाए हैं सिरोही प्रेग्नेंट फीमेल्स की पट्टी। ये 15 का लॉट है जो आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये सारी की सारी फीमेल्स प्रेग्नेंट हैं और 2 से लेकर 4 दांत तक हैं। इनका बॉडी वेट रहेगा तकरीबन 30 से लेके 80 किलो के आसपास, 30 to 80 kgs, और हाइट रहेगी 30 से लेके 40 इंच तक। ये सभी बकरियां 2 महीने की गाभन हैं। सो फ्रेंड्स, ये सारे के सारे जानवर हमारे भाई खेमराज जी, जो राजगोट फार्म के नाम से ज़िला अजमेर राजस्थान में अपना फार्म चलाते हैं, ये उनके फार्म के जानवर हैं। उन्होंने इसकी डिमांड 220 रुपये पर केजी, 220 रुपीज़ पर केजी लाइव वेट का डिमांड रखा है। सो जो कोई भी भाई इंटरेस्टेड हो वो स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पे उनको कांटेक्ट कर सकते हैं या व्हाट्सएप कर सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया ट्रांसपोर्टेशन अवेलेबल है। वीडियो पसंद आया तो शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।